नमस्कार दोस्तों, मेरे इस कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक नुस्खा बताएंगे। ये नुस्खा बहुत ही कारगर है। 100% ये नुस्खे के रिजल्ट मिलते हैं दोस्तों। ये नुस्खा एक स्वस्थ व्यक्ति भी उपयोग कर सकता है। स्वस्थ व्यक्ति स्वस्थ रहने के लिए इस नुस्खे को उपयोग कर सकता है। और जिस व्यक्ति को सर्दी, सर दर्द, फेफड़ों में कफ जमना आदि आदि इस प्रकार की छींक आना और सर्दी से संबंधित जितने भी प्रकार के रोग होते हैं, उनके लिए आज ये नुस्खा हम बताने जा रहे हैं। ये नुस्खा 100% कारगर है। इस नुस्खे में जो चीज़ें उपयोग होती हैं वो आपको हम बताएंगे। इस नुस्खे का बताने के बाद दोस्तों आपसे निवेदन है कि इस कार्यक्रम को पूरा देखें, क्योंकि इसमें एक ख़ास बात जो है, इस नुस्खों को उपयोग कैसे करना है ये बहुत ज़रूरी है। और चूँकि ये नुस्खा बहुत ही कारगर है तो इसको बनाने का तरीका भी थोड़ा ख़ास है। देखिए दोस्तों, मैंने इस थाली के अंदर जो चीज़ें रखी हैं वो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, इस कपड़े के अंदर यदि आपको अच्छे से दिख रहा हो तो यदि आप अच्छे से देख पा रहे हो तो इस कपड़े के अंदर सबसे पहले एक चीज़ है अजवाइन, दूसरी चीज़ है राई और तीसरी चीज़ इसमें डाला जाएगा ये। इस पुड़िया के अंदर जो चीज़ रखी हुई है इसको अपन देख लेते हैं। इसके अंदर है ये इलायची। इसमें से 2 इलायची दोस्तों हम अच्छी ऐसे थोड़े ऐसे हाथ से दबा के देखते हैं। जो अच्छी दाने वाली है वो उसको इस तरह से इसमें बीजे इसके निकाल लेते हैं। इस तरह से 2 इलायची हमें इसके अंदर डालना है। ये डाल दी एक इलायची, और एक इलायची और इसमें से अच्छे से हम ऐसे देखेंगे दबा के। इसके दाने अच्छे होना चाहिए, मजबूत भरे हुए पूर्ण दाने होना चाहिए। पोचे दाने काम नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसमें हम जानते हैं कि जो अजवाइन है, ये जो अजवाइन है ये दुनिया की सबसे अच्छी कीटाणुनाशक औषधि है। यदि आयुर्वेद में यदि कीटाणुनाशक कोई औषधि है तो सबसे अच्छी उस औषधियों में अजवाइन शामिल है। उसके साथ ये जो राई है, ये राई सर्दी, सर दर्द, कफ निवारण आदि रोगों में बहुत ही उपयोगी काम करती है। ये दर्द निवारक भी साथ ही में होती है। ये जो इलायची है ये एक बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक होता है। इसके उपयोग से कीटाणु, सांस रुकना, सही से सांस का ना आना, ऐसी समस्याएं इससे दूर होती हैं। ये है दोस्तों कपूर। अब हम इस कपूर का थोड़ा टुकड़ा इसमें इस तरह से डाल लेते हैं। ये टुकड़ा ऐसे थोड़ा हम इसके डाल लें। अब इन सारी चीज़ों को इस तरह से डाल के अब इनको दोस्तों हमको ज़रा थोड़ा इसको पीसना है। यहाँ पे थोड़ा मैं इसको इधर व्यवस्थित करता हूँ। हो सकता है थोड़ा आपको वीडियो थोड़ा सही नहीं दिख पा रहा हो, क्षमा चाहता हूँ उसके लिए। लेकिन ये नुस्खा जो आपको मिलेगा ये 100% काम करता है। इसलिए आपको इसको पूर्ण रूप से ध्यान से समझ लेना चाहिए। देखिए, इस कपड़े को इधर इस तरह से रख लें आप। इस तरह से रखने के बाद ये जो हथौड़ी है, इस हथौड़ी का
इस्तेमाल इसमें अब आएगा दोस्तों। इस हथौड़ी से इन सारी चीज़ों को ऐसे खूब पीसना है। अच्छा, बारीक इसको पाउडर कर लें ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से खूब मिक्स हो जाएं। ये नुस्खा एक स्वस्थ व्यक्ति को तरोताज़ा महसूस कराने में बहुत सहायक होता है। यदि जिसको सर्दी सर दर्द हो गई उसके लिए तो ये रामबाण औषधि है ही, पर यदि स्वस्थ व्यक्ति भी इस नुस्खे का थोड़ा उपयोग करता रहे तो वह अपने आप को तरोताज़ा महसूस करता है, ताजगी महसूस करता है। कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो इस नुस्खे को बना के रख लें। और यदि आपको मान लो सफ़र करते समय यदि आपका सर दर्द कर रहा है तो इस नुस्खे का आप प्रयोग करें, जिससे कि यह तुरंत ही आपको राहत देगा। इसका प्रयोग करने का तरीका मैं अभी आपको बता रहा हूँ दोस्तों। इस तरह से इसको अच्छे से खूब पीस लिया। पीसने के बाद इसको अच्छे से ऐसा इकट्ठा कर लो। इकट्ठा कर लिया। इकट्ठा करने के बाद इसको इस तरह से इकट्ठा करने के बाद ऐसे इसको बढ़िया से इकट्ठा कर लिया दोस्तों अपन। और इकट्ठा करने के बाद इसको यूं बांध लो। ऐसे बांधने के बाद इस नुस्खे का प्रयोग आपको उस पेशेंट को कराना है जिसकी सर्दी कफ की समस्या से वो कई दिनों से परेशान हो रहा है। ये 100% इसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं जो सर्दी, सर दर्द, चश्मा लगाने वाले लोगों का अक्सर सर दुखा करता है दोस्तों। जो चश्मे लगाते हैं उन लोगों को अक्सर सर दुखा करता है। बस वो ये नुस्खा बना के रख लें। और इस नुस्खे को जिनको बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है, जिनके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा कफ जमा हुआ है, जिनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, जो बहुत सारी एलोपैथिक दवाई खा खा के भी अपनी सर्दी ठीक नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों, मैं 100% दावे से कहता हूँ कि ये नुस्खा उनको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। यदि वो जैसे ही इसका सुबह, दोपहर, शाम 3 बार इसका उपयोग करते हैं। इसको उपयोग करने का तरीका इस प्रकार है कि इसको 10 से 15 बार, एक नाक में 10 बार, दूसरी नाक में 10 बार, सुबह, दोपहर, शाम इसी प्रकार से सूंघें। यानी सुबह सूंघ लिया 10 बार एक नाक से, फिर दूसरी नाक से 10 बार, ये एक बार हो गया। फिर इसी प्रकार से एक बार एक नाक से 10 बार, दूसरी नाक से 10 बार दोपहर में सूंघ लिया। इसी प्रकार से एक बार सोते वक्त सूंघ लिया। इस तरह से उपयोग करते हैं तो मैं दावे से कहता हूँ दोस्तों, एक ही दिन में भयानक से भयानक सर्दी, छींक आ रही हो, कब्ज जम रहा हो, इस प्रकार की समस्याओं से पूर्ण मुक्ति हो जाएगी। यदि आपका किसी भी कारण से सर दुख रहा है तो इसको जैसे ही हम सूंघते हैं तो इसके अंदर जो अजवाइन है वो कीटाणुनाशक है, इन्फेक्शन नाशक है। तो ये तुरंत ही सर दर्द की भारी से भारी समस्या में राहत दे देता है। सर दर्द एक जब होता है तो उसका दर्द सिर्फ वही व्यक्ति महसूस कर सकता है जिसको सर दर्द होता है। तो दोस्तों, तो ये जनहित में बनाया गया ये नुस्खा यदि आपको अच्छा लग रहा है और मेरे द्वारा बताया गया ये नुस्खा आपको बहुत अच्छा लगा हो तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल का बटन दबाएं, जिससे अगले वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि बवासीर को 3 दिन में जड़ से कैसे ख़त्म करें। ये 100% ऐसा नुस्खा बताऊंगा जो अभी तक किसी ने नहीं बताया है दोस्तों। यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं तो मैं आपको 100% ऐसे कई सारे फार्मूले आपको बताने वाला हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा काम के सिद्ध होंगे। यदि आप किसी अन्य प्रकार की बीमारी के विषय में मुझसे जानना चाहते हैं और उसका मैं आपको नुस्खा बताऊं दोस्तों, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि इस चीज़ पे आप
नुस्खा बनाइए। तो मैं आपको अगले आने वाले वीडियो में शुगर, बीपी और भी कई तरह की बीमारियों के विषय में बताने वाला हूँ। यदि आपको मेरा ये कार्यक्रम अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। जनहित में जारी ये नुस्खा आपको ज़रूर फ़ायदा देगा। इसी उम्मीद के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। अगले कार्यक्रम में फिर मिलता हूँ।